पूरा थ्रेड ढीला। नमस्कार जी दोस्तों, अपने पास पेशेंट आए हैं जी कैथल से। इनको लंबर बैक में यहाँ पे पेन था और जिसकी वजह से पूरे पैर में दर्द आ रहा था इनका। एक पैर में डिस्क बल्ज हो गई थी, L4 L5 L5 S1। यहाँ पे आई आज इनकी दूसरी सीटिंग है। फिलहाल कपिंग हो रखी है, इनकी कपिंग हो गई है, साथ में ये शॉक वेव गन भी हो गई है, एडजस्टमेंट भी हो गई है, और लास्ट में भी इनका मैनिपुलेट करके, और जो ये बीच में डिस्क कम हो गई है ना इनकी, इसको मैनिपुलेट करेंगे वो। लंबा सांस लो, खाली करो, L4 L5 L5 S1 करोगे, आराम से रिलैक्स हो जाओ, पूरा थ्रेड ढीला।